हाय फ्रेंड्स, मैं कल लाइव यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। और मैं इस न्यू वीडियो लेके आया हूँ जो कि आप लोग का टाइपिंग से लेकर है। तो आज मैं आप लोगों को मेरा अपना टाइपिंग दिखाने वाला हूँ कि मेरा कितना स्पीड है, ठीक है। और उसके बाद आप लोग अगर सीखना चाहते हो तो मुझे कमेंट कर देना, मैं एक वीडियो बना दूंगा जिसमें कि आप लोगों को मैं बताऊंगा कि मेरा टाइपिंग कितना स्पीड है, मतलब कैसे करके मैंने अपना टाइपिंग स्पीड बढ़ाया, ठीक है। तो आप लोग को ये मैं बताने वाला हूँ। तो चलिए आज मैं लाइव करने वाला हूँ आप लोगों के साथ। यहाँ पर मैं आप लोगों को मेरा टाइपिंग दिखाने वाला हूँ कि मेरा टाइपिंग कैसा स्पीड है, ओके। और मैं यहाँ पर अपना मतलब कीबोर्ड से मैं अपना बैक स्पेस निकाल देता हूँ, ओके। बैक स्पेस मैंने निकाल दिया है अपना कीबोर्ड से, ठीक है। अब मैंने बैक स्पेस में नहीं दबाऊंगा, आप लोग देख भी सकोगे यहाँ पर मैं बैक स्पेस नहीं दबाऊंगा, ओके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग। आप लोग देख लीजिए मेरा स्पीड कितना है। मैं और एक बार दिखा देता हूँ, ठीक है। आप लोग को ये दूसरा पैराग्राफ से, ओके। तो यहाँ पर दिखा देता हूँ कितना है। तो यहाँ पर भी आप लोगों ने देख लिया होगा कि मेरा स्पीड कितना हुआ। यहाँ पर आप लोग का 58 आया है, ठीक है, डॉट स्पीड और बढ़ के आया है। तो आप लोगों ने देख ही लिया होगा। तो मैं नेक्स्ट वीडियो में अगर आप लोग कमेंट करोगे तो मैं आप सबको बताऊंगा कौन सा वेबसाइट, और आप लोग मोबाइल से भी इसको कैसे करके आप लोग मतलब कनेक्ट कर सकते हो अपने मोबाइल से ये कीबोर्ड को, ओके। तो ये भी आप लोगों को मैं वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आप लोगों ने अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब ये चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, जिससे कि आपको भी फ़ायदा मिले और भी दूसरा वीडियो देखने में, ठीक है। तो फ्रेंड्स बस आज के लिए इतने, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। तभी तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।